बोट द्वारा पेश की जाने वाली भारत की पहली स्मार्ट रिंग आने वाली है। बोट स्मार्ट रिंग एक स्वास्थ्य और फिटनेस ट्रैकर है जो चिकना, हल्के डिजाइन में आता है। यह सिरेमिक और धातु से बना है और यह 5 ATM तक जल प्रतिरोधी है। यह रिंग हृदय गति, SpO2, शरीर का तापमान, नींद के सहित विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य मैट्रिक्स को ट्रैक करती है। इसमें स्टेप ट्रैकिंग और कैलोरी बर्न ट्रैकिंग क्षमताएं भी हैं। आपके स्वास्थ्य डेटा को देखने और लक्ष्य निर्धारित करने के लिए बोट स्मार्ट रिंग को बोट रिंग ऐप के साथ जोड़ा जा सकता है। ऐप iOS और Android डिवाइस के लिए उपलब्ध है।